Okay, good morning all. So we are going to revise the concepts which we have covered for PT1. So one child has asked for a doubt as of intertemporal and cross-sectional comparison. But you know, one of the functions of statistics which is very important for the subject of economics. So one of its function is that statistics facilitate comparisons. It makes the comparisons possible, right? So statistics एक ऐसी साइंस है जिससे कंपैरिजन करना इजियर हो जाता है, और कंपैरिजन करके ही हम बेटे पॉलिसीज में अगर गवर्नमेंट कोई भी चेंजेस लाना चाहती है ला सकती है. मोर ओवर वो अपनी इकोनॉमी की प्रोग्रेस के बारे में जान सकती है, इकोनॉमी में कितनी ग्रोथ हो रही है. ठीक है, सो टू टाइप्स ऑफ कंपैरिजंस कैन बी देयर. वन इज इंटर टेम्पोरल कंपैरिजन. इंटर टेम्पोरल कंपैरिजन मींस कंपैरिजन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. वो कंपैरिजन जो हम ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम करते हैं, फॉर एग्जाम्पल से दी पर कैपिटा इनकम ऑफ पंजाब इन द ईयर 1995 वॉज से रुपीज 3100 एंड पर कैपिटा इनकम ऑफ पंजाब in 1996 increased to rupees 5800 and in the year 1997 it increased to rupees 10200. So here we can see that the per capita income of Punjab has been increasing over a period of time. So this comparison, which could be facilitated with the use of statistics, is and it is being made over a period of time. So this comparison is known as intertemporal comparison. Clear? So next type of comparison which can be facilitated with the help of statistics is cross-sectional comparison. Now, what is cross-sectional comparison, bete? It is the comparison of a particular, say, place. It is a comparison at a particular point of time of different places or variable. जब हम एक point of time पर different places का comparison कर लेते हैं, same time period पे, जैसे कि आज हम देखते हैं के 2020-21 जीडीपी ग्रोथ रेट ऑफ से यूएस चाइना यूके एंड इंडिया. सो लेट अस से इन यूएस जीडीपी ग्रोथ रेट इन द ईयर 2020-21 वाज 4%, इन चाइना 8%, in UK 5%, and in India the GDP growth rate was 6%. Because here we are making comparison of India with other countries of the world at a particular point of time. Okay, so this type of comparison is known as cross-sectional comparison. जब हम एक पॉइंट ऑफ टाइम पे कंपैरिजन करते हैं लेकिन डिफरेंट से स्टेट्स या रीजन्स या कंट्रीज या वेरिएबल्स का करते हैं, उसको कहते हैं क्रॉस सेक्शनल कंपैरिजन. ठीक है, तो स्टैटिस्टिक्स फैसिलिटेट्स कंपैरिजन, राइट. नाउ अर्थमेटिक मीन. व्हाट इज अर्थमेटिक मीन? Such type of questions can be asked in one mark.
arithmetic mean. It is the sum of values of the variable divided by number of values. Arithmetic mean is one of the measure of central tendency. It's an average, right? How do we calculate or how do we define arithmetic mean? Arithmetic is mean is defined as sum total of values of the variable divided by number of values. So let us say we have one variable x. जब भी बेटे वेरिएबल होता है उसको हम कैपिटल लेटर से ही इंडिकेट करते हैं. वेरिएबल कुड बी मार्क्स, इट कुड बी प्राइस, इट कुड बी इनकम, इट कुड बी पॉपुलेशन, इट कुड बी वेजेस, इट कुड बी हाइट, एज, वेट, एनीथिंग. ठीक है, सो वी डिनोटेड बाय कैपिटल लेटर से एक्स वाई जेड, जनरली बाय एक्स. सो देयर इज अ वेरिएबल एक्स, इट टेक्स डिफरेंट वैल्यूज लाइक एक्स वन, x2, x3, so on till xn. So values we always denote by smaller letters, smaller case letters. Small x I have written here, ticket, and different values have been denoted by x1, x2, x3, so on till xn. Now of this series we want to calculate arithmetic mean. Arithmetic mean is denoted by x bar. So x bar would be sum of values of the variable, that is x1 plus x2 plus x3 plus so on till xn, this whole divided by n. So we can also denote it as, because this is a sum total is denoted by sigma. So sigma x upon n, this is formula of x bar. This is simple arithmetic mean. Another one is weighted arithmetic mean. Weighted arithmetic mean mein kya hota hai, different values ke weights according to their importance given hote hain. To usko hum x w bar se denote kar dete hain aur uska formula summation x into w over summation w रहता है. ठीक है, where w denotes weights, weights को हम value के साथ multiply कर देते हैं ताकि उसकी importance पता चल जाए, उसकी value जितनी उसकी importance है उसकी value उतनी बढ़ जाती है multiply करके, और उसको summation w से divide कर देते हैं. ठीक है बेटे, ऐसा होता है individual series में. But we have covered that there are three types of series: individual series, discrete series, and continuous series. बेटे जो individual series होती है, उसको हम ungrouped data कहते हैं. Obviously, क्योंकि यहाँ पे हर item को हम individually represent करते हैं, कोई grouping नहीं करते. Whereas जो डिस्क्रीट एंड कंटिन्यू सीरीज होती है, दैट इज नोन एज ग्रुप्ड डेटा. ठीक है, क्योंकि यहां पर हम वैल्यूज की ग्रुपिंग करके फ्रीक्वेंसी कॉलम दे देते हैं. डिस्क्रीट सीरीज इज द वन विच इज यूज टू क्लासीफाई डिस्क्रीट वेरिएबल. व्हाट इज डिस्क्रीट वेरिएबल? Okay, first of all, tell me what is a variable? How do we define variable? Who would define variable? Raise your hand, I will unmute. Or send your answer in chat box. How would you define variable? Bete, you have to be responsive in the class. If you want to build up a good portfolio, internal assessment aapki lagni hai. So on the basis of your response in the class, your attentiveness in the class. Okay, it's a value that can be measured, right? Kinjal, good. It's a characteristic which is capable of being measured and its value changes over a period of time, right? Tishnur is also correct. Value which can be measured and which changes over a period of time. Good. ठीक है, बोथ ऑफ यू वेरी गुड.
So, bete, variable is defined as any phenomena which is capable of being measured numerically. ठीक है? There are many types of you know phenomena. Your intelligence, honesty, beauty, all these cannot be measured in numbers. Whereas height, weight, income, price, marks, these can be measured in numbers. So all those which can be measured numerically and whose value changes over a period of time, they are classified as variables. Unko hum kehte hain variable. Variable are of two type. One is a discrete variable and another is continuous variable. बेटे डिस्क्रीट वेरिएबल वो होता है जिसकी वैल्यू जंप्स में बढ़ती है, ठीक है, हुज वैल्यू इंक्रीजेस इन जंप्स, विच इज नॉट केपेबल ऑफ टेकिंग अनलिमिटेड वैल्यूज विद इन इट्स रेंज. ठीक है, जिसकी वैल्यू होल नंबर्स में बढ़ती है, जंप्स में बढ़ती है, जैसे कि 2, 3, 4, 5, ये डिस्क्रीट वेरिएबल है. ऑन द अदर हैंड कंटिन्यूस वेरिएबल वो होता है विच इज केपेबल ऑफ टेकिंग अनलिमिटेड वैल्यू विद इन इट्स लिमिट्स. ठीक है, जैसे 4 to 5 के बीच में कोई भी वैल्यू वो ले सकता है, अगर ऐसा वेरिएबल है तो उसको कंटिन्यूस वेरिएबल कहा जाता है. ठीक है, सो डिस्क्रीट सीरीज इज द वन विच इज यूज टू क्लासीफाई डिस्क्रीट वेरिएबल, कंटिन्यूस सीरीज इज द वन विच इज यूज टू क्लासीफाई कंटिन्यूस वेरिएबल. तो निशानी क्या है दोनों की, डिस्क्रीट सीरीज कौन सी रहेगी और कंटिन्यूस सीरीज कौन सी, जो क्लास इंटरवल की फॉर्म में होती है सीरीज, दैट इज ए कंटिन्यूस सीरीज. राइट बेटे, ओके, सो लेट्स सी हाउ डू वी कैलकुलेट अर्थमेटिक मीन इन डिफरेंट टाइप्स ऑफ सीरीज. ठीक है, सो बेटे अर्थमेटिक मीन ना सिर्फ डिफरेंट टाइप्स में डिफरेंट फॉर्मूलाज होते हैं, उसके मेथड्स भी डिफरेंट होते हैं. To calculate arithmetic mean, we have about 3 methods: direct method, shortcut method, and step deviation method. ठीक है? तो सबसे पहले हम direct method की बात करते हैं. Direct method का formula, अगर हम individual series की बात करें, तो formula is x bar equals summation x upon n. If we talk about discrete series, then the formula is x bar equals summation fx upon summation f, right? Now, if we talk about continuous series, then the formula is x bar equals summation fm upon summation f, where m is mid values, because continuous series, as I told you, is given in the form of class intervals like 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40. So, usko ek single value dene ke liye hum uski mid value find out kar lete hain. Theek hai? Ye ho gaya direct method. दूसरा होता है बेटे शॉर्टकट मेथड. शॉर्टकट मेथड इन केस ऑफ इंडिविजुअल सीरीज, ए प्लस समेशन डीएक्स अपॉन एन, वेयर डीएक्स इज एक्स माइनस ए. ए इज एन अज्यूम्ड मीन. हमने अज्यूम्ड मीन ले लिया, यानी कि हमने किसी भी वैल्यू को मीन अज्यूम कर लिया और फिर हमने उससे डेविएशंस ले ली एक्स की. ठीक है, उसको ऐड कर लिया और ये फॉर्मूला में वैल्यूज पुट कर दी. x बार इक्वल्स a प्लस समेशन dx अपॉन n, वेयर एज इन केस ऑफ डिस्क्रीट सीरीज द फॉर्मूला वुड बी a प्लस समेशन f dx अपॉन समेशन f. ठीक है, बस f एक्स्ट्रा आ गया. इंडिविजुअल और डिस्क्रीट में क्या डिफरेंस है, एफ का डिफरेंस है. यहां पे डीएक्स है, वहां पर एफ डीएक्स है. राइट, देन हियर एक्स बार इक्वल्स ए प्लस समेशन
F dm upon summation f. Clear? Then बेटे in case of step deviation, वैसे step deviation हम prefer नहीं करते हैं इसमें, लेकिन अगर especially in continuous series, चलो फिर भी formula I will be covering here. Step deviation, x bar equals a plus summation d dash x upon n into c, where d dash x is equal to dx upon c. C is the common factor here. Then x bar equals a plus summation f d dash x upon summation f into c. जहां पर डैश होता है वहां पे सी से मल्टीप्लाई करना होता है. डैश का मतलब आपने यहाँ पे कैलकुलेशंस में सी से डिवाइड कर दिया और फिर आप फॉर्मूला में उसको उसी सी से मल्टीप्लाई कर देंगे ताकि उसका इफेक्ट कैंसल आउट हो जाए. इन केस ऑफ कंटिन्यूस सीरीज ए प्लस समेशन एफ डी डैश एक्स ओवर समेशन एफ डी डैश एम आ जाएगा इधर इंटू सी. गॉट इट? यहां तक कोई डाउट है? यू कैन आस्क. नाउ इन केस ऑफ कंटिन्यूस सीरीज बेटे देर आर डिफरेंट केसेस. वन इज द सीरीज मे बी इन द फॉर्म ऑफ इंक्लूसिव क्लास इंटरवल. इंक्लूसिव सीरीज जिसमें फर्स्ट क्लास की अपर लिमिट नेक्स्ट क्लास की लोअर लिमिट के इक्वल नहीं होती है. ठीक है? For example, x 0 to 9, 10 to 19, 20 to 19 and so on. So in case such kind of series is there and you are asked to calculate arithmetic mean, no adjustment is required. There is no need to convert it into exclusive series. Simply, क्यों नहीं जरूरत है? क्योंकि बेटे जब आप इसकी mid values ले लोगे, इसकी mid value क्या आएगी? 4.5. इसकी मिड वैल्यू क्या आएगी? 14.5, 24.5. अब इसकी क्लास इंटरवल का साइज देखो, 10 आ गया ना, तो ऑटोमेटिकली ये 10 आ गया तो हमें इसको एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती है. ठीक है? दूसरा केस होता है अनइक्वल डेटा का. अनइक्वल सीरीज कौन सी होती है? जिसमें क्लास इंटरवल्स वेरी करती हैं 0 टू 5, 5 टू 10, 10 टू 20, 20 टू 40. देखो यहाँ पर 5 का क्लास इंटरवल है, यहाँ पर 10 का, यहाँ पर 20 का. इन दिस केस ऑल्सो देर इज नो नीड टू कन्वर्ट इट इन टू इक्वल क्लास इंटरवल्स. इसको इक्वल में कन्वर्ट करने की हमें कोई भी जरूरत नहीं है. ठीक है? तीसरा केस, अगर आपको ओपन एंड सीरीज गिवन है. ओपन एंड कौन सी होती है? जिसमें कोई एंड मिसिंग होता है. जैसे यहां तो लोअर लिमिट ऑफ फर्स्ट क्लास इज मिसिंग. इन दिस केस लेस देन 10, 10 टू 20, 20 30, 30 40, 40 एंड अबव. अपर लिमिट ऑफ लास्ट इज ऑल्सो मिसिंग. तो इन दिस केस आपको क्या करना पड़ेगा बेटे? आपको ये एंड्स जो है वो क्लोज करने पड़ेंगे. आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा इसकी लोअर लिमिट और इसकी अपर मोस्ट लिमिट. क्यों? आपको मिड वैल्यूज चाहिए. जब तक आप लोअर लिमिट या अपर लिमिट इसकी फाइंड आउट नहीं करोगे, आप उसकी मिड वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर पाओगे. सो दैट इज रिक्वायर्ड. वो आप कैसे करोगे? एडजेसेंट क्लास इंटरवल का साइज देख लो. यहाँ पर 10 है, इसका भी 10 होना चाहिए, तो 10 माइनस 10 जीरो आ गया. तो इधर 10 है, इसका भी 10 होना चाहिए, 40 एंड अबव का. 40 प्लस 10 50 हो जाएगा. राइट? अगर क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फॉर्म है उसको भी आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा सिंपल फ्रीक्वेंसी फॉर्म में. वो हमने कल डिस्कस किया था, लेस देन फॉर्म वाला और मोर देन फॉर्म वाला. तो आपको उसको सिंपल फ्रीक्वेंसी फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है. ठीक है? ओके, देयर इज वन डाउट इन द चैट बॉक्स, लेट मी हैव अ लुक. ओके, हाउ टू फाइंड द एक्यूरेट वैल्यू? बेटे देयर इज नो एक्यूरेट वैल्यू ऑफ अज्यूम्ड मीन.
assumed mean आप कुछ भी ले लो आपका आंसर सेम आएगा. आप किसी भी वैल्यू को assumed mean कंसिडर कर सकते हो. एक्यूरेसी का यहाँ पर कोई इश्यू नहीं है. हाँ, अपना काम आसान करने के लिए आप वो वाली वैल्यू assumed mean ले लो जिसके कॉरेस्पॉन्डिंग फ्रीक्वेंसी यू नो आपको थोड़ी बड़ी लग रही. जैसे 48 है तो आपको लग रहा है 48 से मल्टीप्लाई करना मुश्किल हो जाएगा, तो इसीलिए आप वो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग एक्स को assumed mean ले लो. अदरवाइज कोई एक्यूरेसी का इसमें कोई इशू नहीं है. यू कैन टेक एनी वैल्यू एज एन assumed mean. ठीक है, तो आपको इंक्लूसिव में कोई एडजस्टमेंट नहीं करनी, अनइक्वल में कोई एडजस्टमेंट नहीं करनी, ओपन एंड में फाइंड आउट करनी पड़ेंगी लिमिट्स, लेस देन या मोर देन फॉर्म में भी आपको इसको कन्वर्ट करना ही पड़ेगा. गॉट इट? नाउ इफ यू आर हैविंग एनी डाउट यू कैन आस्क. ओके, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी व्हिच इज मीडियन. मीडियन इज मिड वैल्यू ऑफ द सीरीज. You just divide the series into, it's that value which divides the series into two equal parts. Now, how to calculate median? What is the formula of calculating median? First of all, let us take the case of individual series. Median, as denoted by capital M, is size of n plus 1 upon 2th item. So, very simple. But you have to remember one thing which is must before calculating median. And what is that? Anyone? Can you tell me which is the first step to be followed before calculating median? Any student? You are prepared for your exams, bete? Okay, data should be arranged, right, Kinjal? Not necessarily ascending order, Deepak. आपका आंसर होना चाहिए डेटा शुड बी अरेंज्ड. यू कैन अरेंज द डेटा इन असेंडिंग ऑर्डर और यू कैन अरेंज द डेटा इन डिसेंडिंग ऑर्डर. इट इज नॉट गोइंग टू मेक एनी डिफरेंस. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैंने 5 स्टूडेंट्स हैं क्लास के, मैंने उनकी मीडियन हाइट निकालनी है, मैंने उनको हाइट वाइज खड़ा कर दिया. ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर में खड़ा कर दिया. व्हाट वुड बी द मीडियन हाइट? इस बच्चे की हाइट मीडियन हाइट होगी से 5 feet, क्योंकि इसे दो स्टूडेंट्स इसे छोटे हैं हाइट में और दो स्टूडेंट्स की हाइट इसे बड़ी है. यानी ये पूरी स्टूडेंट्स को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है. नाउ लेट अस टेक द अनदर केस. मैंने इन बच्चों को डिसेंडिंग ऑर्डर में खड़ा कर दिया. अब बताओ अगेन इसी बच्चे की हाइट मीडियन हाइट रहेगी क्योंकि ये सीरीज को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है. दो स्टूडेंट्स हाइट में इससे बड़े हैं, दो स्टूडेंट्स हाइट में इससे छोटे हैं. सो फर्स्ट स्टेप इज टू अरेंज द डेटा. Not necessarily in ascending order. It could be arranged in ascending. It could be arranged in descending. हाँ, हम हमेशा ascending order रखते हैं कि चलो वो simplified हो जाता है. But that doesn't make it a rule कि आपने इसको ascending में convert करना है. MCQ में आपसे पूछा जा सकता है. ठीक है? Median before calculating median, data has to be arranged in A, ascending order, B, descending order, C, no need to arrange. D, either ascending or descending. ठीक है, तो either ascending or descending order should be your answer. Okay, right, Megha. Then coming to the discrete series, formula of calculating median, size of capital N plus 1 over 2th item. Here capital N signifies सिग्मा एफ. ठीक है, क्योंकि डिस्क्रीट में एक फ्रीक्वेंसी का कॉलम होता है. फ्रीक्वेंसी का कॉलम क्या बताता है? वो भी यही बताता है कि कितने ऑब्जर्वेशंस हैं, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस के बारे में ही बताता है. ठीक है, कंटिन्यू सीरीज में मीडियन साइज ऑफ एन बाय टू एथ आइटम.
इसमें बेटे प्लस वन नहीं होता है, ऑलवेज रिमेंबर, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या बना, साइज ऑफ एन बाय टू एथ आइटम, लेकिन इससे हमें मीडियन की क्लास इंटरवल पता चलती है, ट्रू वैल्यू नहीं पता चलती है। तो ट्रू वैल्यू के लिए हम एक इंटरपोलेशन फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, विच इज एल प्लस एन बाय टू माइनस सी एफ ओवर एफ इंटू आई। इज इट क्लियर? ठीक है बच्चे, सो दिस इज हाउ वी कैलकुलेट मीडियन। एनी वन ऑफ यू हैविंग एनी डाउट यू कैन